दोस्तों, हरी सब्जियां और मौसमी फल सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। कुंदरू भी ऐसे ही एक सब्जी है जिसे स्वाद और सेहत के लिहाज से काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। कुंदरू में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को कई बीमारियों से दूर रखने में मदद करते हैं। कुंदरू को विटामिन, मिनरल, पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन और फाइबर का अच्छा स्रोत माना जाता है। इतना ही नहीं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट